जो आपने करवाया है इससे आपको कितना फायदा महसूस हो रहा है? जी बहुत अच्छा लग रहा है हमको। जी हाँ कहाँ इलाज करवाए थे? इलाज तो ऐसे दिल्ली करवाया, कलकत्ता करवाया। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद गुड्डो नाम है। अच्छा, क्या हुआ है आपको? दिक्कत यही है कि कमर उमर में जो है कि दर्द होता है। अब कहाँ कहाँ बाकी इलाज कराया आपने? इलाज तो बहुत जगह करवाया है, बाकी फायदा वायदा ना हुआ, सब साला फ्रॉड है यहाँ। हाँ ठीक है, मैं अभी जो है हाँ डॉक्टर साहब जो है अभी आपका इलाज करेंगे। ठीक है। देखते हैं कि आपको कितना फायदा होता है, बताइएगा। ठीक है, फायदा होगा तो फिर तो लड़के का जो है कि लाइन लगा देंगे यहाँ। ठीक। हेडेक भी होता है? हाँ होता है ना, ज़्यादा हेडेक होता है? पूरा होता है तब। दूध रखिए। हम्म। गीला रंगीला बहुत ज़्यादा स्टेफनेस है ना? क्या काम करते हैं आप? काम करते हैं, प्लम्बर का कर लेते हैं, इलेक्ट्रिशियन का कर लेते हैं। ज़्यादा खड़ा उड़ा होता है? हाँ लगभग सब काम कर लेते हैं मिला जुला के। खड़े ज़्यादा रहते हैं, हाँ। इसी वजह से आपको ज़्यादा स्टेफनेस आ गई। हम्म। इस टाइम ज़्यादा दर्द होता है? हाँ इसमें दर्द रहता है। रिलैक्स छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, ये सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो। जो आपने करवाया है इससे आपको कितना फायदा महसूस हो रहा है? जी बहुत अच्छा लग रहा है हमको। जी हाँ कहाँ इलाज करवाए थे? इलाज तो ऐसे दिल्ली करवाया, कलकत्ता करवाया, सासाराम हो गया, गया हो गया, पटना हो गया। यहाँ आप बहुत जगह दौड़ चुके हैं। हाँ बहुत जगह गए यहाँ हैं। आपने अभी करवाया है डॉक्टर साहब से, तो कितना फायदा महसूस? बहुत आराम हुआ यहाँ पहली बार में, और दूसरी बार में तो लग रहा है कि ठीक हो जाएगा। और लोगों को क्या कहना चाहेंगे? लोगों को यही कहेंगे कि यहाँ से जो है कि इलाज करवाया, कोई ऐसा दिक्कत है